नमस्कार दोस्तों, आपका विक्की सैयद आज आपके लिए नई कहानी लेकर आया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि आपके पास मेरी नई कहानी आती रहे। देर ना करते हुए बढ़ते हैं कहानी की ओर। नमस्कार, विक्की सैयद मैं जो आज आपको कहानी बताने जा रही हूँ उससे पहले अपना नाम बता रही हूँ। मेरा नाम अनीता है। मैं गाजियाबाद में एक जगह लोनी में रहती हूँ। किराए पर मुझे अपना घर खाली करना था तो मैंने किराए पर मकान ढूंढना शुरू कर दिया था। फिर मुझे एक मकान मिला। मेरी फैमिली बड़ी थी इसलिए वह मकान मेरे मतलब का था। फिर मैं उस मकान में शिफ्ट हो गई फैमिली के साथ। उस घर में 3 कमरे थे, 2 नीचे एक ऊपर। मैंने यह देखा हर कमरे में कुछ ताबीज लगे हुए थे तो मैंने साफ सफाई करी और उन ताबीज को निकाल कर रख दिए। फिर हम उसमें 8 से 10 दिन ठीक रहे बगैर परेशानी के। फिर हमें ऐसा महसूस हुआ कि वहां पर उस घर में पायल की आवाज आ रही थी। मैंने इसे नजरअंदाज कर दिया। दूसरे दिन भी यही महसूस हुआ। फिर मैंने अपनी सिस्टर से पूछा, तुम्हें कोई आवाज आ रही है? उसने बोला, हाँ मुझे आवाज तो आ रही है। फिर मैं कमरे की तरफ चलने लगी। जब मैंने जाकर देखा तो आवाज आ रही थी। फिर मैं जब देखने लगी तो आवाज बंद हो गई। फिर मैं कमरे से बाहर निकल गई और वापस जाने लगी तो महसूस हुआ मेरे कदम के साथ पायल की आवाज आ रही थी। मैं अचानक रुकी और पलट कर देखने लगी तो कोई नहीं था। फिर मैं कमरे में दौड़ती हुई आ गई। उस वक्त टाइम रात के 10 बजे का था। फिर हम सब लोग डर के मारे खामोश हो गए। पायल की आवाज भी रुक गई। फिर 12 बजे मेरा छोटा भाई आ गया काम पे से। मेरा भाई कढ़ाई का काम करता था। फिर हमने उसे बताया। वो हंसने लगा और बोला, क्यों मजाक कर रहे हो? हमने कहा, हम मजाक नहीं कर रहे, वो देखने लगा। फिर मैंने उससे कहा, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। फिर वो और तेज हंसता हुआ कमरे में चला गया और लेट गया। विक्की जी, आपको क्या बताऊं, मेरा भाई जब अपना मोबाइल चला रहा था तो उसे पायल की आवाज आई। वो अचानक इधर उधर देखने लगा और एकदम अपने कमरे से बाहर भाग गया। जब वो हमारे कमरे के पास आ रहा था तो उसने महसूस किया कि उसके साथ साथ कोई और भी है। वो कदम तेज तेज रखता हुआ अपनी सिस्टर के पास पहुंचा और घबरा कर बोला, मेरे पीछे कोई है। उन्होंने कहा, कोई नहीं है। वो बहुत ज्यादा घबरा गया था। फिर उसे समझाया। फिर वो अपने कारखाने वापस चला गया। फिर मेरे फादर ने जाकर कमरे में देखा और बोले, यहाँ कोई नहीं है, तुम्हारा वहम होगा। मगर मैंने कहा, मेरा कोई वहम नहीं है। फिर उन्हें पायल की आवाज आई। वो देखने लगे। वो कमरे में अकेले थे, हम कमरे के बाहर थे। उनकी पीठ पर उन्हें ये महसूस हुआ किसी ने हाथ रखा है। उन्होंने एकदम पलट कर देखा और घबरा गए। फिर उनकी गर्दन पर किसी का हाथ महसूस हुआ। वो एकदम कमरे से बाहर आ गए। विक्की जी, क्या बताऊं? फिर एक कमरे से आवाज आई, ये मेरा घर है, तुम यहाँ नहीं रुक सकते। वो चीखने की आवाज बहुत भयानक थी। फिर उन्होंने पूछा, तुम कौन हो? उसने कहा, तुम अगर यहाँ से नहीं गए तो मैं तुम्हें सबको मार दूंगी। फिर वो लोग इस वक्त उस घर से निकल गए और चीखने की आवाज उन्हें आती रही। उन्होंने अपना सारा सामान छोड़ा और वहाँ से आ गए। तो दोस्तों, यह कहानी हमें अनीता जी ने भेजी थी क्योंकि उन्होंने अपना रियल नाम बताने को मना कर रखा था। मैंने यह कहानी उनके पॉइंट ऑफ व्यू सुनाई। मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अब वक्त हुआ है उनके कमेंट्स का जवाब देने का, जिन्होंने हमारी पिछली वीडियो पर कमेंट करा था। सुभाना, गुड़गांव, हसन अली, गाजियाबाद, ताबिश, सैंथल, शान, गुड़गांव, रमेश, भोपाल, सागर, आजमगढ़। तो दोस्तों, यह उनके नाम थे। आशा करता हूँ आप सब लोग सुरक्षित रहें। आगे भी मैं आपको ऐसी वीडियो भेजता रहूँगा। मेरी वीडियो पर लाइक करें, कमेंट करें और बताएं कहां से आप देख रहे हैं ताकि मैं आपका नाम ले सकूं। अगली वीडियो और ज्यादा हॉन्टेड होगी और लॉन्ग स्टोरी भेजो। जय हिंद।